सर्दी जुकाम ने परेशान कर दिया? एक सिंपल नुस्खा तुरंत आराम के लिए। एक छोटी अदरक कद्दूकस करें, उसका 1 चम्मच रस निकालें, इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं, अच्छी तरह मिक्स करें। इसे दिन में 2 से 3 बार लें, खासकर सुबह और सोने से पहले। ये गले की खराश कम करे, बलगम ढीला करे और खांसी शांत करे। अगर शुगर है तो शहद सीमित रखें। अदरक से जलन एलर्जी हो तो बंद करें। तेज बुखार, सांस फूलना या खून की खांसी हो, डॉक्टर से मिलें। काम आया तो सेव एंड शेयर करें। किस प्रॉब्लम पर अगला नुस्खा चाहिए, कमेंट में लिखें।